अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज जो मैं आपके लिए टिप्स लेकर हाजिर खिदमत हूँ बहुत ही ज़बरदस्त है। स्वेयर कोल्ड यानी शदीद नज़ला ज़ुकाम समटाइम इतना शिद्दत से नज़ला होता है कि नाक और आंखों से पानी बहने लगता है। इसके साथ साथ स्नीज बहुत ज़्यादा आती हैं और मरीज कोई काम भी नहीं कर पा सकता। ऐसी सूरत हाल में 5 अदद करीमफल यानी लौंग ले लें। 1/4 टीस्पून खसकाश को पानी में अच्छी तरह जोश दें और फिर इसे नीम गर्म हालत पर आने दें। अब इसमें हनी मिलाकर नौश फरमाएं। इस कहवे के 2 कप पीने से बहता हुआ रेशा और छींकों की कसरत दूर हो जाएगी और आपको तंदुरुस्त और तवाना महसूस करेंगे। मोर तिब्बी टिप्स के लिए आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर वॉइस मैसेज भी भेज सकते हैं।